सब्सक्राइब कीजिए लिबा के घरेलू नुस्खे चैनल को और बेल आइकन को दबाइए असरदार घरेलू नुस्खे और हेल्थ टिप्स वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हाय दोस्तों, वेलकम टू आवर चैनल लिबा के घरेलू नुस्खे। दोस्तों, वैसे तो हम सभी लोग जानते हैं कि जैसे ही बरसात का मौसम शुरू होता है तो कुछ दिनों बाद से ही सर्दी, जुकाम, बुखार और सिर दर्द जैसी बीमारियों का मौसम भी शुरू हो जाता है। और अब आप देख ही रहे होंगे कि बरसात का मौसम शुरू हो चुका है। इसलिए दोस्तों, इन सब बातों को ध्यान में रखकर आज मैं आप लोगों को एक ऐसी चाय का नुस्खा बताने जा रहा हूं जिसे पीते ही आपकी सर्दी, जुकाम, बुखार और सिर दर्द जैसी सारी परेशानियां एकदम से दूर हो जाएंगी। ये चाय इतनी असरदार है कि इसे पीते ही इसका असर फौरन नजर आने लगता है। अगर आपको सफर और भागदौड़ की वजह से कमजोरी या बुखार महसूस होता है या बारिश में भीगने के बाद थोड़ी हरारत और सुस्ती महसूस होती है तो ये चाय पीने के तुरंत बाद आपको अच्छा लगने लगेगा और आप फिर से खुद को एनर्जी से भरा हुआ महसूस करने लगेंगे। दोस्तों, वैसे तो ये चाय बनाने में बहुत ही आसान है, जिसके बाद आपको लग सकता है कि ये बहुत ही साधारण चाय है। लेकिन दोस्तों, ऐसा नहीं है। ये कोई साधारण चाय नहीं है, बल्कि इसके और भी बहुत से फायदे हैं। जैसे अगर इस चाय में दूध मिलाकर इस्तेमाल किया जाए तो पुरानी कब्ज यानी कॉन्स्टिपेशन के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। साथ ही पुराना नज़ला, जुकाम, बुखार और नए बुखार के लिए ये चाय एक जादू की तरह अपना असर दिखाती है। कोलेस्ट्रॉल और चर्बी को कम करने के लिए जिस किसी ने भी इसे आजमाया तो ये चाय हर किसी के लिए फायदेमंद साबित हुई। मोटापे के लिए अगर इसे लगातार इस्तेमाल किया जाए तो ये चाय भरोसे की दवा का काम करती है। इसके अलावा पेट की गैस, जलन और पेट के भारीपन के लिए ये बहुत ही बेहतरीन दवा है। दोस्तों, आपको जानकर हैरत होगी कि ये चाय उन लोगों के लिए भी बहुत फायदेमंद है जिसका पेट बढ़ गया है और तोंद निकल आई है। ऐसे में अगर कोई इस चाय को 2 से 3 बार रोजाना इस्तेमाल करे तो तोंद निकलने की समस्या हमेशा हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। दोस्तों, ये थे इस चाय से जुड़े कुछ अनोखे फायदे। अब हम आपको बताते हैं कि इस चाय को किस तरह से बनाया जाता है। तो दोस्तों, इस जादुई चाय को बनाने के लिए सबसे पहले 2 लीटर पानी लें और इसमें 50 ग्राम ताज़ा अदरक कद्दूकश करके डालें। फिर इसे धीमी आंच पर तकरीबन 20 मिनट तक अच्छे से उबालें। जब ये अच्छी तरह से उबल जाए तो इसमें 2 से 4 चम्मच शहद मिला लें और इसे थर्मस में रख लें। और अगर आप चाहें तो ज़रूरत के हिसाब से इसमें दूध भी मिला सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी वो अनोखी चाय जो आपको बरसात के मौसम में होने वाली छोटी मोटी बीमारियों को दूर कर देगी, जिसके लिए अब आपको इन छोटी छोटी बीमारियों के लिए किसी डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बल्कि अब आप घर बैठे ही खुद को ठीक कर सकेंगे। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। मैं उम्मीद करता हूं कि आज का यह वीडियो आपके लिए ज़रूर फ़ायदेमंद होगा। लाइक करें अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा। कमेंट करें अगर आपका कोई सजेशन या सवाल हो। शेयर करें दूसरों के साथ भी ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इन घरेलू नुस्खों का फ़ायदा उठा सकें। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल लिबा के घरेलू नुस्खे को और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारी आने वाली अगली वीडियो के लिए आपको सबसे पहले पता चले।